दोस्तों आजकल घुटने में दर्द होना, घुटने में से आवाज़ आना और बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे तो घुटने की ग्रीस ही ख़त्म हो गई है, मेरा घुटना ही सूख गया है, घुटने की कटोरी ही ख़राब हो गई है। तो इन सब का मतलब है साथियों, और घुटने ठीक से मूवमेंट करते रहें, वो हड्डियाँ ठीक से मुड़ती रहें, अपना काम करती रहें, इसके लिए वहाँ पे फ्लूइड होता है, सिन्यूवियल फ्लूइड कहा जाता है। इसी फ्लूइड को सब लोग ग्रीस कहते हैं। जब ये फ्लूइड वहाँ पे होता है तो हमारी हड्डियाँ ठीक से मूव करती रहती हैं, अपना काम करती रहती हैं। उम्र के साथ और फिर हमारी गलत खान पान की वजह से, हमारी गलत लाइफ स्टाइल की वजह से धीरे धीरे यही फ्लूइड सूखने लगता है और फिर हमारे ब्लड एसिडिटी का इम्बैलेंस हो जाना। जब हमारे ब्लड में एसिड और एल्कलाइन का बैलेंस बिगड़ता है, एसिड बढ़ता है, तो भी हमारे घुटनों में जो फ्लूइड है वो सूखने लगता है और हमारे घुटनों में, हमारे जॉइंट्स में दर्द स्टार्ट हो जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि वो कौन सी एक्सरसाइज हैं जिनको आप करके अपने घुटने के दर्द को बिल्कुल से ठीक कर पाएंगे। अपने पैरों के बीच में इस तरह दूरी बनाते हुए और फिर इस तरह आप अपने पैर को, घुटने को बिना उठाए हुए अंगूठे को ज़मीन पे टच करवाने की कोशिश करें, फिर सीधे ले आएं। फिर इसी तरह इस तरफ, इसी तरह आप दूसरे पैर से भी जितना आप आराम से ले जा सकें उतना ले जाएं। फिर धीरे से सीधा कर लें, फिर दूसरी तरफ इसी तरह। इस तरफ तो आराम से हो जाता है, लेकिन इस तरफ आने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो जहाँ तक आप आराम से ला सकें अपने अंगूठे को, अपने पंजे को जितना आराम से झुका सके उतना ही झुकाएं, ज़बरदस्ती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इस तरह 5 से 10 बार आप इस तरह दोनों पैरों को एक दूसरी साइड मूव कर लें। से अगले अभ्यास के लिए जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उसके लिए आप फिर से सीधे दंड आसन में इस तरह अपने पैरों को फैला कर बैठ जाएं। तो इस तरह आप टॉवल को अपने थाई के नीचे प्लेस कर लें और फिर अपनी हथेली से उंगलियों को इस तरह मोड़ लेंगे और हथेली से इस तरह थाई के बीच में रखा और इस तरह गोल गोल घुमाते हुए ऊपर की तरह इस पर ऐसे बस थोड़ी थोड़ी दूरी पर कि कोई भी जगह छूटे नहीं। इसी तरह आप बिल्कुल पूरी थाई पर आप इस तरह अपने हथेली से मसाज करेंगे। इसी तरह आप दोनों थाई पे कर लेंगे, दूसरी थाई पर भी आप इस तरह कर लेंगे। अब थाई के बाद फिर हमें अपने काफ मसल्स पे, यहाँ पर अब घुटने के नीचे भी आपको इसी तरह मसाज करना है, लेकिन ध्यान रहे जब आप घुटने के ऊपर करें तो आप मसाज करते हुए ऊपर की तरफ जाएंगे, और जब घुटने के नीचे आप मसाज करेंगे तो मसाज करते हुए नीचे की तरफ जाएंगे। इस तरह बिल्कुल से पूरी थाई पे और काफ मसल तक यहाँ पे इस तरह आपको मसाज कर देना है। इसी तरह आपको इस वाले पैर पे भी मसाज करना है। अब क्या करना है आगे, आपको अपनी हथेली से उसी तरह अपने घुटने के चारों तरफ इस तरह ऐसे ऐसे रब करेंगे धीरे धीरे, बहुत हल्के हाथों से, बहुत प्रेशर नहीं देना है, बस हल्के हल्के हाथों से मसाज आपको करना है। 4 से 5 बार ये मसाज ऐसे कर लीजिए गोल। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अपने हथेली के इस किनारे वाले भाग से, इससे दोनों हाथों के इस तरह आपको अपनी ये जो पटेला है, यहाँ पे कटोरी कहते हैं जिसे, घुटने की कटोरी, जहाँ पे आपकी ग्रीस ख़त्म हो जाती है, उसके लिए आपको इस कटोरी के दोनों साइड इस तरह आप अपनी दोनों हथेलियों को उसके बिल्कुल बगल में रखते हुए इस तरह, और ऐसे आपको एक नीचे तो एक ऊपर तो एक नीचे, इस तरह आपको मसाज देनी है। 6 बार आपको ये मसाज देनी है। उसके बाद आपको एक हथेली सीधी और एक उल्टी, इस तरह आपको ऊपर और नीचे रख के भी उसी तरह आपको मसाज देनी है। इस तरह देखिए, इसी तरह 6 बार इस साइड से और 6 बार ऊपर नीचे से आपको मसाज इसमें देनी है। मसाज देने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह अपनी फिंगर से इस पटेला को
इस तरह 6 बार हल्के हल्के, बहुत हल्के हल्के से। अगर आपको बहुत दर्द नहीं हो रहा है, सिर्फ आपके घुटने में आवाज़ आना शुरू हुई है, तो ये क्रिया आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। उसके बाद 6 बार आप इस तरह बगल बगल घुमा दीजिए और फिर 6 बार आप इस तरह ऊपर नीचे भी हल्के हल्के अपनी पटेला को मूव करवा दीजिए। साथियों, जब आप इस तरह अपने घुटनों की मसाज करेंगे, उसमें मूवमेंट करेंगे, तो आपकी कॉफ मसल्स में भी ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, आपके थाई में भी ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और आपकी पटेला में भी फ्लूइड की जो कमी है, ब्लड सर्कुलेशन की जो कमी है, वो नॉर्मल हो जाएगी और धीरे धीरे आपकी जो ग्रीस है वो बनने लगेगी, जो फ्लूइड है वो नॉर्मल हो जाएगा और फिर आपका जो घुटनों का दर्द है वो बिल्कुल से जड़ से ख़त्म हो जाएगा। कि घुटने का दर्द ठीक रहेगा, आपके शरीर में जो वायु बढ़ी हुई है, जो ब्लड का एसिड बढ़ा हुआ है, वो सब बैलेंस हो जाएगा और आपके घुटनों का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इस तरह साथियों आप अपने घुटनों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसे तमाम सारी नई नई जानकारियों के लिए। और देखिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से, कि सभी को नेचुरली फिट रखना है। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए महर्षि हेल्थ केयर चैनल और हमें आज्ञा दीजिए, जल्दी से आती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।